गुड मॉर्निंग माई डियर स्टूडेंट्स. सो स्टूडेंट्स, वी वर रीडिंग द लास्ट स्टोन मैसन एंड वी हैव स्टडीड सम पार्ट ऑफ दिस स्टोरी, बट सम पार्ट इज स्टिल लेफ्ट. आई गेव यू सम होमवर्क टू राइट द क्वेश्चन आंसर्स, बट फ्यू ऑफ द स्टूडेंट्स फेस्ड प्रॉब्लम एंड आस्क्ड मी दैट डिस्कस सम इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ द स्टोरी. सो हेयर आई एम बैक अगेन. सो वी हैव स्टडीड हेयर टिल that old man who was the sculpture was actually very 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 sad, and he was staring at Salim, who was his servant, and he came there. Let me read it for you. Okay, the old man looked at the orphan boy who had come to work for him 5 years ago, dressed to the skin, dressed in tatters. He had begged for shelters during a famous furious monsoon storm. मतलब ये सारी दुख स्टोरी यही है कि अब वो सलीम की ओर देखता है कि जैसे गोपाल छोड़ के चला गया, वैसे सलीम जो कि इसके पास 5 साल पहले काम करने आया था और उनके घर का काम वगैरह करता है, खाना डॉल का, ठीक है, तो वो कह रहे हैं सलीम भी एक दिन मुझे छोड़ के चला जाएगा, और इसी वजह से ये बड़ा अपसेट रहते हैं, दुखी रहते हैं. अब आगे की स्टोरी देखो, ठीक है. I'm gonna read this passage for you. He shook his head. My strength is waning. I can't work with the chisel like I used to. Carving takes too long, much too long. Then he straightened up and said with fresh determination, I'll have to finish this work, and surely I will. Yes, you will, the boy repeated, offering his master the glass of tea. Drink, please. I will do you, it will do you good. Then he added, I have to go to the market for an hour or two, but I'll be back in time to prepare dinner. The old man nodded and thought, he has been going to the market too often lately. I hope he hasn't fallen into the bad company. He shot a cautioning glance at the boy, who turned and left the room. The old man sighed and picked up the chisel and hammer. The cool metal of the tools filled him with happiness and confidence. He loved his work and didn't want to change it for any other in the world. Days and weeks went by. It was a month since Gopal had left. The old man worked tirelessly from morning till late at night. He worked on the sculpture. It was all there in the stone, the strong, straight shoulders of Krishna, his soft curved hips. He could see the pointed fingers holding the flute delicately to his lips, his serene face eternally beautiful. The old man could see it in the stone. He could feel it. He only had to set it free with his chisel. He didn't feel hunger. He didn't feel thirst. He was driven by the desire to finish the sculpture in time. It was his biggest piece, his best. It would also be his last. On and on he worked, his chisel striking the stone again and again. But then came the day when the old man felt his strength ebb with his hands trembled under the impact of the hammer. His shoulders began to ache, his arms felt heavy, and his eyes grew tired. Then his vision blurred and he could not see the shape of Krishna embedded in the stone. Overcome with the fear, he sank to his knees and prayed. Masterji, Salim said. So Salim came in the picture right now again. So Salim said, you haven't touched your food again. Please have some rice and vegetables. You only had a glass of milk for breakfast and have a curd. And have the curd. You like curd, I know, do you? I know you do. The old man looked up. He whispered, I don't think I'll be able to finish it. If Gopal was here, it would be different. He nodded absent-mindedly to himself and continued. He wasn't the best of. देखो इसमें क्या हो रहा है कि गोपाल के जाने के बाद 1 महीने बीत चुके हैं, मास्टर जी इज़ वेरी वेरी सैड, ठीक है. तो अब की स्टोरी ये है आगे की कि ये मास्टर जी कहते हैं कि मेरी जो स्ट्रेंथ है वेनिंग, मतलब मेरी स्ट्रेंथ धीरे धीरे घट रही है और मैं चीज़ल से उस तरीके से काम नहीं कर पाता जैसे मैं पहले किया करता था, और अब मुझे कार्विंग करने में बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है. पर दोबारा फिर से दोबारा अपने डिटर्मिनेशन से कहते हैं कि नहीं, आई विल वर्क, आई विल फिनिश दिस वर्क एंड श्योरली आई विल. तो अब वो सलीम कहता है कि मास्टर जी यस यू विल, आप बिल्कुल करोगे, ठीक है.
और उसको एक कप एक ग्लास ऑफ टी देता है और कहता है प्लीज़ ड्रिंक करिए आपको अच्छा लगेगा। और फिर कहता है सलीम कि मास्टर जी मुझे 1-2 घंटे के लिए मार्केट जाना है, सो मैं आऊँगा उसके बाद मैं आपके लिए डिनर प्रिपेयर करूँगा। ओल्ड मैन उनको अलाउ तो कर देता है कि हाँ ठीक है जाओ, लेकिन वो मनी मन में सोचता है कि यार इतने रोज़ ये आजकल लेट से जाने लगा है मार्केट, कहीं इसकी संगति गलत तो नहीं हो गई, कहीं गलत लोग के साथ उठना बैठना तो नहीं शुरू कर दिया, बैड कंपनी मतलब गलत ख़राब लोगों के साथ उठना बैठना, ठीक है ना, उनके साथ टाइम स्पेंड करना। फिर ये देखो बैड कंपनी है ना यहाँ पे, ये बैड कंपनी, ठीक है। ही शॉट अ क्वेश्चनिंग ग्लैंस एट द बॉय, हाँ मतलब ये ऐसा एक्चुअली बोलता नहीं, वो मन में सोचता है कि यार कहीं ऐसा तो नहीं कि ऐसा इसके साथ हो रहा है। फिर उसके बाद वो दोबारा अपना काम शुरू कर देता है और तब तक वो जो चीज़ें थोड़ा ठंडा हो चुका रहता है तो उसको काम करने में और अच्छा लगता है। और उसको अपना काम बेसिकली बहुत ज़्यादा पसंद था, अपने काम को बहुत ज़्यादा पसंद करता था एंड उसको कभी भी चेंज नहीं करना चाहता था, ठीक है ना। डेज एंड वीक्स वेंट बाय, इट वॉज मंथ, फिर एक महीने उसको बीत चुके थे गए हुए, लेकिन जो मास्टर जी थे वो बिल्कुल टायरलेसली काम किए जा रहे थे मॉर्निंग से लेकर के लेट एट नाइट तक। और इट वॉज ऑल देयर इन द स्टोन द स्ट्रॉन्ग स्टेट होल्ड शोल्डर्स ऑफ क्रिस्ट एंड सॉफ्ट कफेब से कुछ सी द पॉइंटेड, मतलब अब जो है स्कल्पचर धीरे धीरे प्रॉपर तरीके से कृष्ण जी का तैयार हो रहा था एंड उसके बाद कहाँ तक पिक्चर पहुँच चुकी थी कि इज होल्डिंग हिज फ्लूट फ्रॉम हिज हैंड ऑफ, जो फ्लूट है वो लिप्स तक जा रही है बट फिंगर्स में थोड़ी सी जो है ना फिनिशिंग देनी बाकी थी, ठीक है। और उसको ऐसे सिचुएशन में, मास्टर जी को ऐसे सिचुएशन में कोई भूख कोई प्यास नहीं लगता था, बस उन्हें ये था कि मैं कैसे भी करके इसको इस स्कल्पचर को टाइम से फिनिश कर दूँ, ये क्योंकि इनके सबसे इंपॉर्टेंट वर्क था और सबसे बेस्ट वर्क था और ये प्रॉब्ली जिस तरीके से ये एज्ड हो चुके थे ये लास्ट काम था इनका। और ये ऑन एंड ऑन वही वर्क, मतलब ये काम किया ही करते रहते थे, रुकते नहीं थे, ठीक है। और बार बार मतलब बेसिकली ये मॉर्निंग में उठ के रात तक काम ही करते थे, तो ये ऑन एंड ऑन हिज वर्क, ठीक है, ही वर्कड। देन केम द डे जब उनकी जो स्ट्रेंथ धीरे धीरे और घटने लगी, उनके हाथ कांपने लगे हैमर के वजह से, हैमर जब मारते तो उनके हाथ बिल्कुल शेक कर जाते थे, उनके शोल्डर दर्द करने लगते थे और उनको बहुत ज़्यादा मतलब हैवी फील होता था ये सारे काम करने में, उनकी आँखें बिल्कुल धुंधली हो गई थी देखने में, उनकी जो नज़र थी वो धुंधली हो गई थी और वो अब जो है ही कुड नॉट सी द शेप ऑफ कृष्ण एम्बेडेड इन द स्टोन, और इतना ज़्यादा धुंधली हो चुकी थी कि वो कृष्ण जी का शेप भी जो वो इमेजिन नहीं कर पा रहे थे इन द स्टोन में, ठीक है। तो ये सारी स्टोरी चल रही है इसके साथ साथ, ठीक है ना। फिर दोबारा देखो सलीम वापस आता, सलीम कहता है कि मास्टर जी आपने अभी तक खाना भी नहीं खाया, प्लीज़ खाना खाओ, आपको दही पसंद है, मुझे पता है कि आपको दही पसंद है, आप खाना खाओ, ये सारी चीज़ें होती है। और फिर वो थोड़ा मोड़ा अपना खाना खाता है, उसके बाद दोबारा फिर अपने काम में लग जाता है, ठीक है। फिर वो दोबारा अपने काम में लग जाता है, क्लियर। आई रीड इट अगेन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस फॉर यू। इन ऑर्डर एब्सेंट माइंडली टू हिमसेल्फ एंड कंटिन्यूड, ही वॉजंट द बेस्ट ऑफ कास्टमैन बट ही वॉज गुड एंड स्ट्रॉन्ग, ही चिप्ड ऑफ द स्टोन अ लेयर बाई लेयर एज इफ इट वर क्ले, हैडंट ही लर्न टू कार्व द फाइनर डिटेल्स बट इन अ ईयर और टू ही वुड हैव लर्न श्योरली। He fell silent. It was the feature and hands that gave him trouble. There was something missing in his figure, that something which can't be taught because it comes from somewhere deep inside you. Salim whispered from deep inside here and he pointed to his heart. अब जो है मास्टर जी कहते हैं गोपाल के बारे में डिस्कस करते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करता था। हाँ ये ज़रूर था कि थोड़ा फाइनर डिटेल में काम नहीं कर पाता था, लेकिन अगर वो साल दो साल और रुकता तो बिल्कुल उस काम में भी एक्सपर्ट हो जाता है। फिर वो साइलेंट हो जाते हैं, ठीक है। और कहता है कि वो जो काम है वो बेसिकली सिखाया नहीं जा सकता, वो आपको काम करते करते ही सीख में आता, वो हम पढ़ा नहीं सकते, आपको उसकी ट्रेनिंग नहीं दे सकते। जो फाइनिंग डिटेल्स पे काम करना वो आप जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा आप सीखते जाओगे, ठीक है। तो अब ऐसे में जो सलीम है वो रिप्लाई करता है कि अच्छा वो काम जो कि बिकॉज इट कम्स फ्रॉम डीप इनसाइड यू, यानी बिल्कुल अंदर से आता और अपने दिल की ओर अपने हार्ट की ओर इशारा करता है, ठीक है, सलीम इशारा करता। तो बॉय तो जो ओल्ड मैन या मास्टर जी हैं, मास्टर जी बॉय की इस बात को देख करके बड़े सरप्राइज होते हैं और वो थोड़ा शर्माता है इस चीज़ को देख करके और अपना टर्न फेस टर्न कर लेता है, ठीक है। यू आर राइट सलीम, यू आर राइट एंड देन ही एडेड सडन बिटरनेस एंड इफ यू डोंट हैव इट हियर ही थंब्ड हिज चेस्ट, यू वुड बेटर गो टू आगरा एंड मास प्रोड्यूस एज ट्रेस फॉर द टूरिस्ट फ्रॉम अब्रॉड। देन अब जो है यहाँ पे द ओल्ड मैन कफ पेनफुली एंड रीच्ड फॉर हिज ग्लास ऑफ वाटर,
ईट मास्टर जी ईट, एवरीथिंग विल बी ऑल राइट। अब यहाँ पे मास्टर जी कहते हैं कि ठीक हाँ बिल्कुल बेटा आप सही कह रहे हो, लेकिन अगर वो चीज़ आपके अंदर यहाँ सीने में नहीं है तो आपको ये सब काम नहीं करना चाहिए और आपको आगरा चले जाना चाहिए और आप जाके आगरा में एस्ट्री बनाओ अब्रॉड टूरिस्ट के लिए जितने भी टूरिस्ट लोग आते हैं। ये बेसिकली एक सरकैज़म था गोपाल को लेते हुए, ठीक है। और फिर उनको खांसी आ जाती है, पानी नहीं पीने चले जाते हैं। फिर मास्टर जी को सलीम कहता है कि मास्टर जी आप खाना खाइए, ठीक है। खाना खाने के बाद फिर से दोबारा अपने काम में लग जाते हैं एंड लेट नाइट तक वो काम करते हैं। एंड इन द अर्ली आवर्स ऑफ द मॉर्निंग द चिजल फेल फ्रॉम हिज हैंड एंड द हैमर ड्रॉप्ड। अच्छा हाँ, अब नेक्स्ट डे क्या होता है कि उनका जो उनके हाथ से वो गिर जाता है हैमर और चिजल, उनकी बॉडी बिल्कुल लटक जाती है स्टैचू की ओर, उनके कृष्ण जी के फ्लूट की ओर। एंड हाँ बिल्कुल, फिर उसके बाद वो धीरे से कहते हैं हे राम ही मटर्ड यानी धीरे से कहना हे राम, एंड अंधेरे में चले जाते हैं, अंधेरा छा जाता है उनके सामने। सैंक इन टू कम्फर्टेबल डार्कनेस मतलब अंधेरा छा जाता है। जब वो अपनी आंखें खोलते हैं तो उनको ये नज़र आता है कि वो एक उनको कंबल से ओढ़ाया गया है, ठीक है, और एक एक पॉट यानी चरपाई पे लेटे हुए हैं, ठीक है। और उनको वर्कशॉप से आवाज़ आती रहती है कुछ चिजलिंग की, कुछ खटपिट हो रहा होता है, हैमर और चीजल का कुछ काम हो रहा होता है। तो थोड़ा सा अंदर से मास्टर जी को खुशी होती है, कहीं ऐसा तो नहीं कि गोपाल आ गया है इस काम को पूरा करने के लिए, तो बड़े खुश होते हैं। वो धीरे धीरे फिर जाते हैं उस छोटे से कमरे में, उस छोटे से वर्कशॉप में जाके देखते हैं तो कुछ ऐसा दिखता है कि वो तुरंत कहते हैं स्टॉप, ही कुडंट मूव। वो ज़्यादा मतलब ज़्यादा चल नहीं पा रहे थे क्योंकि जितना ज़्यादा उनको शौक लगा था, कैसा शौक था भाई, गोपाल होता तो थोड़ा शौक लगता। एक्चुअली मैं वहाँ पर कौन था, वहाँ पर था सलीम, और इसी वजह से जो मास्टर जी थे वो बड़े गुस्से में थे और कहे फिर से कहे कि हे राम टॉटो वाटर बॉय ड्रॉपिंग हिज हैंड ऑन हिज शोल्डर ही सेड सॉफ्टली सलीम। फिर उसके बाद सलीम के कंधे पे हाथ सहलाते हैं, उसके बाद कहते हैं कि सलीम स्टॉप, ठीक है। फिर जो सलीम है वो पलट के देखता हुआ कहता है कि मास्टर जी, फिर उसके बाद खड़ा होता है, फिर उसके अपने और उसके हाथ में भी उसके हाथ में रखा रहता है, अपने हाथ में वो लिया रहता है चीजल एंड हैमर। देन आई न्यू वॉट, देखो तीन बार आया, मतलब थोड़ा सा फंबल कर रहा, थोड़ा सा हिचकिचा रहा, थोड़ा सा काइंड ऑफ नर्वस है। आई ओनली वॉन्टेड टू हेल्प दिस पर द बॉय, आई लर्न इफ़ यू टीच मी मास्टर जी, आई हैव प्रैक्टिस सीक्रेटली फॉर ऑलमोस्ट 2 years इन द क्वारी। कहता है कि मास्टर जी मैं धीरे धीरे चीज़ों को सीख जाऊँगा, मैं सीख रहा हूँ, मैंने 2 साल तक प्रैक्टिस की है। हाँ आई एम अ मुस्लिम, आई नो आई शुड नॉट कार्व द इमेज ऑफ गॉड, ताकि मैं मुस्लिम हूँ और मेरे लिए इमेज ऑफ गॉड को कार्विंग करना सही नहीं है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। बट क्या ये ऐसा नहीं है मास्टर जी कि ये मैं एक स्कल्पचर बना रहा हूँ, नॉट मतलब ये बेसिकली किसी रिलीजन से रिलेटेड नहीं है कि मैं भगवान जी की मूर्ति बना रहा हूँ या क्या बना रहा हूँ, बस मैं जो हूँ एक स्कल्पचर बना रहा हूँ, ठीक है, और एक ब्यूटीफुल स्कल्पचर, और उसकी दूसरी मीनिंग होती है, ऐसा नहीं मास्टर जी। तो प्लीज़ टेल मी, फॉर मेनी ईयर्स आई वॉन्टेड टू बिकम अ स्कल्पचर, येट आई फॉट द फीलिंग बट इट प्रूव्ड टू स्ट्रांग, आई नो देयर इज नथिंग इन दिस वर्ल्ड आई वुड लाइक टू बी डू मोर, देयर इज नथिंग इन लाइफ आई कुड डू बेटर, विल यू प्लीज़ टीच मी मास्टर जी। फिर कहते हैं कि मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसको मैं करना चाहता हूँ अपनी लाइफ में, और ऐसी कोई चीज़ नहीं जो मैं इससे ज़्यादा अच्छी तरीके से कर सकता हूँ। दिस इज़ द बेस्ट थिंग दैट आई कैन डू एंड दिस इज़ द मेन थिंग दैट आई वॉन्ट टू डू। ये 2 बात कही जाती है, यानी एक जो मैं बहुत ज़्यादा करने का मन है, दूसरा कि मैं इससे ज़्यादा अच्छा इस और किसी काम में हो ही नहीं सकता। और फिर कहता है कि क्या प्लीज़ मुझे मास्टर जी सिखाएंगे ये सारी चीज़ें। तो ओल्ड मैन यानी जो बुज़ुर्ग थे जो मास्टर जी थे, और अपना हाथ जो है उसके शोल्डर से हटाते हैं और धीरे से कहते हैं कि देयर इज़ नथिंग आई कैन टीच, मैं ऐसा कुछ नहीं कि मैं तुम्हें पढ़ा सकता हूँ या सिखा सकता हूँ मेरे बेटे, बस तुम काम करना शुरू करो, धीरे धीरे काम करना शुरू करो, अपने दिल से काम करना शुरू करो, आई नो कि तुम कंट्रीज़ के बहुत फाइनेस्ट स्टोन मैसन बनोगे, ठीक है। सो स्टूडेंट्स नाउ आई बिलीव दैट, अब आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी और अब आप अगर ट्राई करोगे ना तो आपको बहुत मज़ा आएगा क्वेश्चंस को करने में। तो आई बिलीव कि क्वेश्चंस इसमें बहुत सारे थे, तो उन क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है, एंड आफ्टर अटेम्प्टिंग दोज क्वेश्चंस व्हाट यू हैव टू डू इज़ दैट कि ये सारे जो एक्सरसाइजेज हैं इनको भी ट्राई करने की कोशिश करो। अगेन अगर प्रॉब्लम होती है तो मैं तो हूँ ही समझाने के लिए, ठीक है ना।
दैट्स ऑल स्टूडेंट, थैंक्स फॉर द डे. ये सारी चीज़ों को करना है वैसे जी तक. एच तो राइटिंग है और बहुत ऐसा कुछ स्पेशल नहीं है, पर जी तक के क्वेश्चंस को बिल्कुल अटेम्प्ट करना है. पार्ट नंबर जी तक का. ठीक है, थैंक यू स्टूडेंट्स.